अब इसके आगे हम नहीं जा पाएंगे। क्यों, डर लग रहा है? हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार नए वीडियो में। और रात का फुल नाइट कैंपिंग करने के बाद अब सुबह हम लोग सो के उठ के हो चुके हैं पूरा फ्रेश। क्या नो से भाई, फ्रेश हुए कि नहीं आप? हाँ हेलो भाई, 2 घंटे के अंदर फ्रेश। आप ही ज्यादा सोया। कैमरा में तो देख के बोलिए जी, झूठ हाँ। बोल रहे हैं। हम कह रहे झूठ बोलेंगे। सुबह से शाम तक सोए हुए हम उठाए हैं आपको। अच्छा। और अभी हम लोग आ गए वापस से फिर उसी जगह रौद्र राशिद। यहाँ से जाएंगे देखने, कहाँ जा रहे हैं? सिंखौल। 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 और अभी इधर आ गया सामने धूप, गली क्रिकेट चालू है। आउट। एलबीडब्ल्यू आउट कर लो। एलबीडब्ल्यू आउट। यहाँ पे तो हम इतना ही लोग को मारेंगे, 6 बॉल पे 6 छक्का बोल। जिधर बोलिएगा उधर। एलबीडब्ल्यू आउट वगैरह नया टाइम ना चला ना। क्योंकि आज फ्राइडे है, फ्राइडे को रहता है छुट्टी। करे तो करे क्या, काम करने का आदत हो लग गया हुआ ना, तो छुट्टी के दिन में कम से कम खेल तो सकते ही है। इधर क्या है? फिर वापस से वही जगह, यहीं से रात का हमारा सफर हुआ था शुरुआत। इस तरफ क्या है? किस तरफ? इस तरफ हम कभी नहीं है। बताइए, आप हमसे पूछ रहे हैं? क्यों, आप इंसान ना है का? इंसान तो है, लेकिन कतर में हम नहीं ना, हमको मालूम है किधर क्या है। देखिए, इसी तरफ से मेरे ख्याल से जंगल में जाएगा। देख रहे हैं जंगल कैसा है? देख तो रहे हैं कि जंगल कैसा है। ये भी कतरी का एक हिस्सा है गाइज, जिसको नहीं मालूम देख लो। रौद्र राशिद, कहाँ कतर और कहाँ रौद्र राशिद। देख रहे हैं इस तरफ से किस तरह बाउंड्री किया हुआ है। एक्चुअल में एंट्री नहीं है ना, बाउंड्री कर दिया हुआ है। अच्छा होगा, कहने कैसे तो होगा। इसमें पूरा मजरा है, कैसे लोग रहता है इसके। मजरा को क्या बोलते हैं जी हिंदी में? बताइए। फार्म हाउस। फार्म हाउस को अरबी में मजरा बोलते हैं। ये क्या मजरा है? और फार्म हाउस पीछे अरबी का फार्म हाउस का। देख लो, नहीं देखो। ये गाड़ी छोड़ के दूसरा गाड़ी हाइलक्स लेके जाएंगे। हाइलक्स, वो हाइलक्स लेके जाएंगे सिंखौल। पर हम लोग रास्ते पे सिंखौल देखने के लिए, कतर का सबसे बड़ा अनसीन जगह है सिंखौल, है ना बाबू? और पहली बार हम बैठे हैं हाइलक्स में। पहली बार बैठे हो? ये वाला लेफ्ट। हाँ सीधे। हाँ, ये नहीं जाए। ना देखते हैं रोड कैसा है। हमारा हो गया शुरू ऑफ रोडिंग। इस जगह आने के लिए ना 4x4 गाड़ी ही चाहिए, दूसरा गाड़ी सक्सेस नहीं है इस रोड। फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं यहाँ पे मिस्त्री कैब के पास। यहाँ पे हम एंट्री करेंगे। पहुंचने के लिए गाड़ी के अंदर बैठ के स्ट्रगल करना पड़ता है। ओह भाई साहब, बहुत स्ट्रगल है। जिसको नहीं पता उसको बता दीजिए। मिस्त्री कैब। अब यहाँ से अब स्टार्ट है। यही देख कैब के अंदर में हम लोग जाएंगे। यही देखने आए हैं क्या हम लोग? हाँ ये है। हाँ है तो बहुत खतरनाक, बहुत ही खतरनाक है भाई। आराम से आइएगा। स्लोली स्लोली। ओह भाई साहब, वाह। समझ में आ रहा है कि कितना मुश्किल है, कितने अंदर में है और कितना बड़ा है वो। नौसे भाई, हाँ आइए आइए, नीचे तक आइए ना। बहुत तो डिफिकल्ट है यहाँ से नीचे जाने के लिए। डिफिकल्ट थोड़ी ना,
बचपन में ऐसा ऐसा केव हम लोग सीधे फान जाते थे, समझ गए। हबीबी বাইক থেকে আসেন আপনি? কই থেকে আসেন? দোয়া থেকে? ওরে यार এটা তো কমই আমরা যে কত 100 কিলোমিটার পর্যন্ত দেখেছি ও ওদি ভিডিও করতে পেরে যাইতেছি ঠিক আছে। आइए पूरा नीचे तक चलेंगे पूरा एकदम। हाँ चलिए। ऊपर से तो टूट के नीचे नहीं ना गिरता है। नहीं गिरता है यार, चलो। किस तरीके से हम लोग आए हैं, उतर के देखिए, जरा सा भी नजर हटी दुर्घटना घटी वाला हिसाब हो गया। ये कुछ भी नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं है। इसको ये कुछ भी नहीं, लेकिन सरकार को इसको बंद कर देना चाहिए। अब इसके आगे हम नहीं जा पाएंगे। क्यों, डर लग रहा है? भाई स्पोर्ट्स शू पहन के नहीं आया जी, डर डर हमसे डरता है। अब डर का बात कर रहे हैं। ये भी एक एडवेंचर ही है, बहुत खतरनाक वाला। पैदल तो बिल्कुल नहीं। ओह सो गाइज फाइनली हम पहुंच चुके हैं सबसे लास्ट एंड, वहां से शुरुआत करके। कत भय नहीं, वहां से शुरुआत करके रात्रे तो है। और कलाम भाई बहुत वहीं पे सम- तोड़ ए, दिया भाई अपना पापा। दम। हेलो कलाम भाई, जी जंप मारिए जंप मारिए। नहीं भैया, नहीं नहीं, इतनी मतलब ये नहीं है हमको भाई। अरे हम बस- कैच कर लेंगे, आप मारिए। नहीं नहीं नहीं, ठीक है ठीक है। भरोसा नहीं हम पे? नहीं नहीं, कोई भरोसा नहीं है यहाँ पे। एखन तक जाने, एखन तक के लिए वाला भरोसा ये रोड नहीं है तक तो वाला। फिर छोड़ ओखन दीजिए। के- ये कैसे बना किसी को नहीं मालूम है, नेचुरल है। तो फाइनली हम नीचे आ रहे हैं भाई, बहुत डर का सामना करते हुए आ रहे हैं किधर आ रहे हैं आप? नीचे की तरफ। अरे डरते क्यों है? जब तक हम आपके साथ हैं आप डरिए मत। अबे यार इतना डेंजरस है। कलाम कलाम भाई बहुत स्ट्रगल करके पहुंचे यहाँ से नीचे तक। पहुंच तो गए लेकिन चढ़ेंगे कैसे? ये हाथ में धरे। जो भी कतर से हमारा वीडियो देख रहे हैं हाँ, उनसे मैं कहना चाहूंगा कि आप यहाँ पे यहाँ आएं। तक आने के लिए जरूर पूरा आएं। पैर हाथ कांपने लगता है। स्पोर्ट्स शू पहन के आए और बिना डाइव- स्पोर्ट्स शूज के नहीं आ सकता भाई। हाँ, और आके नीचे तक आए, लेकिन अपने जिम्मेवारी पे आए। कमजोर दिल वाले तो आए ही नहीं। ये एडवेंचर का मजा करें, हाँ बहुत ही डरावना लगता है दिन में जब इतना चलाने के लिए, तो रात में तो पता नहीं, आदमी तो खत्म। गाइस हम लोग फाइनली तो ऊपर आ गए, लेकिन सांसें बहुत फूल रही है। यहाँ तो सब फैमिली वगैरह आया हुआ है विजिट के लिए। वीडियो करते हैं यहीं पे खत्म, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। और गाइज एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा देखो और हमारा इंस्टाग्राम चैनल फॉलो करो। थैंक यू वेरी मच।